एक राजा और रानी के बीच अक्सर एक बात पर झगड़ा होता था। राजा का प्यारा कुत्ता। राजा उसे परिवार मानता था। रानी को लगता था वह महल की शान बिगाड़ता है। एक दिन महल में चोर घुस आया। सब सो रहे थे, तभी कुत्ते ने भौंककर राजा रानी को जगा दिया। राजा की जान बच गई। रानी की आंखें भर आईं। उसने कुत्ते के सिर पर हाथ रखा और कहा, आज समझ आया, वफादारी ताज नहीं देखती। सीख: सच्चा प्यार काम से पहचाना जाता है, बातों से नहीं।